नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अरूप मेरे YouTube चैनल डॉक्टर अरूप सेल्फ फ्रेंड में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। अक्सर ज़िंदगी में कई ऐसी चीज़ों को हम नज़रअंदाज करते रहते हैं। हो सकता है वो नज़रअंदाज की हुई चीज़ कई बार गंभीर बीमारियों का संकेत कर सकती हैं। उसी कड़ी में आज मैं बात करूंगा यॉनिंग के बारे में, जिसे हम हिंदी में जम्हाई लेना या उबासी कहते हैं। कई बार उबासी या जम्हाई लेना एक ह्यूमन बीइंग का एक नेचुरल लाइफ का प्रोसेस है, लेकिन कई बार बहुत अत्यधिक उबासी आना कई गंभीर बीमारियों का संकेत भी करते हैं। तो आज मैं एक्सेसिव यॉनिंग या बहुत ज़्यादा उबासी आना या जम्हाई आना उसके बारे में इस वीडियो में बहुत सारे इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा। इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करूं, अगर आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरे चैनल डॉक्टर अरूप सेल्फ फ्रेंड को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो को अंत तक देखें, अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। आपके सवाल और सुझाव को कमेंट बॉक्स पर जरूर लिख करके भेजें। सभी लोग जानते हैं यॉनिंग या जम्हाई लेना या उबासी लेना ये एक नॉर्मल प्रोसेस ऑफ लाइफ है, जिसमें हम कई बार 5 बार से लेकर के कम से कम 20 बार तक सारा दिन में जम्हाई लेते हैं। कई बार जम्हाई लेना हमारे इम्प्रॉपर स्लीप या अच्छे से नींद ना पूरा हो या थकावट को इंडिकेट करता है, लेकिन कई बार बहुत ज़्यादा घड़ी घड़ी जम्हाई आना कई बीमारियों के संकेत के रूप में भी सामने आने लगते हैं। कई बार मेडिकल स्टडीज़ ने ये बताया है कि कुछ दवाइयों के दुष्प्रभाव के वजह से भी यॉनिंग या जम्हाई या उबासी बार बार आता रहता है। उबासी में हम जब मुंह को ओपन करते हैं, ऐसे डीप ब्रीदिंग लेते हैं, तो उसमें हमारे लंग्स में बहुत ज़्यादा ऑक्सीजनेटेड एयर जो है इनटेक हो जाता है। ये कई बार थकावट की स्थिति में या नींद पूरा ना होने के वजह से कई बार तो नॉर्मल रूटीन में होता रहता है, लेकिन बहुत अतिरिक्त अगर हो तो ये कुछ महत्वपूर्ण स्वास्थ्य संबंधी इंडिकेशन करते हैं, उनको समझने की आवश्यकता है। जैसे कि इनएडिक्वेट स्लीप, अगर नींद पूरा ना हो तो ऐसी स्थिति बन सकता है। कई बार हाइपोग्लाइकेमिक सिम्टम्स के रूप में आ जाता है, जिसमें ब्लड शुगर का लेवल अगर लो हो रहा है, घट रहा है, तब भी जम्हाई बार बार आ सकता है। स्लीप एपनिया डिसऑर्डर के पेशेंट्स वो रात को ब्रीदिंग संबंधित दिक्कत की वजह से, स्लीप एपनिया में एक ब्रीदिंग का प्रॉब्लम रहता है सांस संबंधित, जिसके वजह से रात को अच्छे से सो नहीं पाते हैं, तो उनको दिन में बार बार जम्हाई आता रहता है। नैर्कोलेप्सी से जुड़े हुए जो पेशेंट होते हैं उनको दिन में बहुत ज़्यादा नींद आता है और रात को नींद में थोड़ा परेशानी रहता है, जिसके वजह से वो जगी हुई स्थिति में बार बार जम्हाई लेते रहते हैं। इंसोम्निया के जो पेशेंट्स होते हैं, जिनको बिल्कुल अनिद्रा दोष बना हुआ है, उनमें भी बार बार जम्हाई लेने की एक स्थिति बन सकता है। बार बार जम्हाई हार्ट में किसी तरीके से हो सकता है, हार्ट संबंधित कोई दिक्कत या ब्लीडिंग या कई ऐसी चीज़ों को हार्ट संबंधित कार्डियोवास्कुलर रिलेटेड भी इंडिकेशन के रूप में बार बार जम्हाई आ सकता है, क्योंकि एक वेगस नर्व है जो ब्रेन से लेकर हार्ट तक और एब्डोमेन तक रहता है। ये कई बार जो है ये इंडिकेट करता है बार बार जम्हाई के द्वारा कि ब्लीडिंग हो रहा है हार्ट के आसपास में, या हार्ट अटैक के लक्षण के रूप में भी बार बार जम्हाई आ सकता है। इसके अलावा भी बहुत सारे फिजिकल कॉजेस होते हैं बार बार जम्हाई में, जिसमें थकावट है, इलेक्ट्रोलाइट के इम्बैलेंस की वजह से, कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ की वजह से, किसी प्रकार के इन्फेक्शंस की वजह से, या शरीर में रक्त का संचार पुअर है, अच्छे से नहीं हो पा रहा है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, या लीवर फेलर है, या थायराइड डिसऑर्डर है, या कई बार हम बहुत ज़्यादा दवाइयाँ खा रहे हैं या एंटी एलर्जिक मेडिसिन खा रहे हैं, या मल्टीपल स्क्लेरोसिस का प्रॉब्लम है, तब भी बार बार जम्हाई या यॉनिंग आ सकता है। इसके अलावा कई बार साइकोलॉजिकल कारण रहते हैं, जैसे डिप्रेशन के स्थिति वाले पेशेंट्स को भी बार बार जम्हाई आ सकता है। बोर्डम फील करने वाले, बोर फील करने वाले, या स्ट्रेस और एंजाइटी डिसऑर्डर से पीड़ित पेशेंट्स जो हैं और जिनके मूड स्विंग्स होते रहते हैं बराबर, उनमें अक्सर जो है यॉनिंग या जम्हाई बार बार आ सकता है। तो इस वीडियो में मैंने जो जानकारी आपको एक्सेसिव यॉनिंग के बारे में दिया है, ये मैं समझता हूँ काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। लेकिन अगर बार बार यॉनिंग हो रहा है
बार बार जमा ही आ रहा है घड़ी घड़ी, तो आप नेगलेक्ट ना करें इसको। आप डॉक्टर के पास जाकर के ये सिम्टम्स जरूर बताएं। हो सकता है कि आपके कोई गंभीर रोग के लक्षण के रूप में ऐसी स्थिति उत्पन्न हो रही है, तो डॉक्टर आपको उचित टेस्ट करके आपको जो भी मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं या जो भी एडवाइसेस देते हैं उसको फॉलो करें और अपने हेल्दी जीवन का आनंद लें। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।